Today is the fourth day of the seven-day Bhakti Yoga Festival in Houston. And this is the 14th annual festival for the visit of Srila Gurudev to Houston in 1996. And it's interesting that the transcendental sound vibration is transforming everybody so much so that people are not interested to leave the premise even past 10 o'clock. We really appreciate that, but we can only accommodate that kind of, you know, eagerness to chant and immerse in transcendental sound vibration only when we have our own hall and the temple. Here it's a rental property, so we request you to, because we are only allowed here till 10 o'clock in the night, please leave the premise at before that, preferably. With that, I would like to say that tomorrow's lunch, breakfast will be cooked by the ashramvasis for a change. The head cook is Pran Govinda Prabhu. Featuring DJ and Prabhu, who are in charge of serving prasadam Wednesday, Thursday, Wednesday. Tomorrow is Ramananda Prabhu, Thursday is Padmanabha Prabhu. Pran Govinda Prabhu ki jai! New York. The evening prasadam will be cooked by the ladies. Houston, and the ladies. Now, head cook. New York head cook Bhumipati Prabhu will be taking say no 50 pound butter. We have a very important announcement. There are four G-clay paintings of Shyamarani Didi that Shyamarani Didi has kindly offered us for the benefit of the new temple that we are going to construct. These G-clays are going to be signed by Srila Gurudev. They sell for $1,000. And to quickly sell them, we are asking only $500. Today, if you want, then please raise your hands and we will get it signed by Srila Gurudev. What's your name, Mataji? Lauren. Okay. Which one? Vajanath Prabhu ki jai! Vajanath Prabhu is not for sale. They will be for the contribution to the new temple from Shyamarani Didi. Now, they will be available on the table. Please take a look. If you cannot decide right now, please take a look and let us know. They will be signed by Srila Gurudev. So it will be a precious possession. Okay. So with that, we will... Two short announcements. Yeah. One is now it's really becoming excited. The temple will be there very soon. Within 1 year we want to build it. On the Bhumi Puja Day, many of you came so much enthusiastically forward to donate. You raised your hands, we wrote down your names, but now we kind of figure out how to connect with you again so that you can fulfill your pledge, yeah, and be part of this great service. So we request all of you who have pledged to please
directly you can give your donation to Srila Gurudev. Just write on the check, this is for the temple in Houston. Or you can give it to Shripa Bharadwaraj. Or to Sushil Prabhu. Sushil Prabhu, where are you? Or to Sushil Prabhu, the three of them. The next announcement, very brief. This morning, the morning walk went excellent. No cars were parked on the road. The police didn't disturb us. Then when the initiation started, the devotees parking their car everywhere along the road, just in front of the house. Police called us, town hall called. They said, how many more days this will go on? We said, only 4 more days. They said, not possible. From tomorrow, we will tow away your car and we will start giving fines. So whoever comes tomorrow, a few of you may come for darshan. Don't park your car right on the road in front of the house. Park it anywhere inside the lanes which going in from the main road. Yeah, and then come to the house. Hare Krishna. Also not in the service. We will close the gates so that if we have to get out, we need to get out also. During morning walk, today our retired policeman always in warning us, don't go there, always they are crossing the border, double line. During morning walk, I'm requesting no one should cross the double line. Then I will use our retired policeman, Hare Krishna. Bring the mic to Rasika Devi. Help, ladies. Yeah.
Krishna Nidhi Raja Raja.
Ya nan jan palaka ya
पंचाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै ददालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तदभक्ताय नमो नमः। तवैवास्मि न जीवामि त्वया विना इति विज्ञाय राधे तं नमामि। फर्स्ट ऑफ ऑल माय हार्टली ओबेसियंसेस इन द लॉर्ड्स फीट ऑफ माय परमाराध्यतम गुरुपाद पद्मनित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सरस्वती प्रज्ञान केशव गोस्वामी एंड सेम इन द लॉर्ड्स फीट ऑफ माय शिक्षा गुरु नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सरस्वती वेदांत स्वामी माय डियर सन्यासी ब्रह्मचारी वैष्णव वैष्णवी एंड सज्जनगण। कल तक हम लोगों ने श्रीमद् भागवत के आठवें स्कंद तक कथा श्रवण की थी। इसके बाद में परीक्षित महाराज जी ने पूछा विष्णु यू शुड कम हियर एंड और फ्रॉम देयर यू शुड ट्रांसलेट तो आई विल स्पीक हिंदी। वन डे ओनली हाफ एन आवर नो हार विष्णु विल एक्सप्लेन ऑल डिवोटीज वन थाउजेंड। परिचित महाराज ने पूछा मैं सूर्य वंश के राजाओं का जीवन चरित्र जानना चाहता हूं। सुखदेव गोस्वामी कहने लगे सूर्य वंश में इक्ष्वाकु राजा हुए और उनके वंश में महाराज दशरथ हुए। उनके चार लड़के हुए राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न जी। गुरुकुल में वशिष्ठ के यहां पढ़े। कुछ बड़े होने पर विश्वामित्र के साथ में तपोवन में गए और वहां से जनकपुरी में उनका सीता जी से विवाह हुआ और वहां से फिर अयोध्या लौटे। अयोध्या में महाराज दशरथ ने उनको राज्य देना चाहा राम को किंतु कैकेयी ने बाधा दी और राम का वनवास 12 वर्ष के लिए 14 वर्ष के लिए और भरत को राज्य ये दिलाया। रामचंद्र जी सीता जी लक्ष्मण और सीता को लेकर वन में गए। रावण ने सीता की चोरी कर ली और रामचंद्र जी ने हनुमान की सहायता से पता लगाकर समुद्र के ऊपर में पुल बांधा और उस पार जाकर रावण को संवंश ध्वंस करके सीता को लेकर के अयोध्या में आए। ये संक्षेप में रामायणम। इसमें एक बात है, इसमें माता कैकेयी का चरित्र महान है। उन्होंने जो त्याग किया किसी ने त्याग नहीं किया, भरत जी ने भी नहीं त्याग किया। आप लोग जानते होंगे महाराज दशरथ अपने युवावस्था को पार करने के बाद में परिणत वयस में
शिकार खेलने के लिए गए और शिकार करते करते कैकेयी देश के निकट जाते हुए संताय हो गई। सोचा कि आज तो रात हो गई, आज पासी में कहीं ठहरना चाहिए। वो अपने मित्र कैकेयी देश के राजा के पास में गए। उन्होंने उनका बड़ा आदर जत्न किया और अपने भवन में ठहराया और अपनी युवती कन्या कैकेयी को उनकी सेवा परिचर्या में लगा दिया। कैकेयी ने प्राण भर कर उनकी सेवा ऐसे की कि राजा महाराज दशरथ मुग्ध हो गए। दूसरे दिन सूर्योदय के बाद में जब अपने राज्य को लौटने लगे तो महाराज कैकेयी के पास में गए और बोले कि मैं बहुत प्रसन्न हूँ आपके अतिथि सेवा से और आपकी बेटी ने मेरी बहुत सेवा की है, मैं और भी प्रसन्न हूँ। आप यदि हमारे ऊपर में प्रसन्न हो, हमारे मित्र हैं, तो अपनी बेटी कैकेयी को हमारे हमें दे दीजिए, मुझसे विवाह करके रहेगी। कैकेयी ने कहा कि नहीं, ये संभव पर नहीं है। महाराज दशरथ ने पूछा क्यों? मेरे रूप में गुण में राज्य में कमी है? नहीं, ये तो बात ठीक है, किंतु आपकी तो और बहुत सी रानियां हैं, उनमें बड़ी कौशल्या है, उनका जो पुत्र होगा वही राजा होगा महाराज दशरथ के बाद में। मैं ऐसे नहीं करूंगा, मेरी बेटी से जो पुत्र होगा वही राजा बनेगा, ऐसा कोई प्रतिज्ञा करके विवाह करे तो मैं विवाह दूंगा। महाराज दशरथ हंसने लगे, मुझे तो 360 रानियां हैं किंतु मुझे पुत्र नहीं है। यदि बाई चांस कैकेयी से ही पुत्र हो गया तो वो अकेला राजा होगा ही, इसमें संदेह की क्या बात है। उन्होंने कहा बहुत खुशी की बात है, यदि कैकेयी से पुत्र होगा वही राज्य का अधिकारी बनेगा। तो थोड़ा सा बोल, ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। सो श्री गुरुदेव इज एक्सप्लेनिंग दैट यस्टरडे वी हैड कंप्लीटेड द 8th कैंटो ऑफ श्रीमद् भागवतम। देन आफ्टर दैट महाराज परीक्षित आस्क्स शुकदेव गोस्वामी दैट सो फार यू हैव एक्सप्लेन मी सो मेनी कथास, बट नाउ आई वॉन्ट टू हियर द पास्ट टाइम्स ऑफ द किंग ऑफ सूर्यवंश, the Sun Dynasty. So, Shukdev Goswami started explaining that in this Surya Vansha or the Sun Dynasty, Maharaj Ikshvaku appeared and his son was Maharaj Dashrath. And he had four sons, Ram, Bharat, Lakshman and Shatrughan. They went, as they grew older, they went to the Gurukul of Guru Vashisht where they studied, and after that with Vishwamitra they went to Tapovan. There they killed some demons, after which he took them to Janakpuri, where in the Swayamvar of Sita Devi they were married. He was married to Sita Ji. They came back to Ayodhya and Maharaj Dashrath wanted to give his throne to Lord Ram. But at that time, Kakai created some obstacles and asked that Sri Ram be banished to the forest for 14 years. And the kingdom be given to Bharat. So, as a result, Sri Ram along with Sita and Lakshman, they went to the forest where finally Ravan stole Sita and took her to Lanka. Then they sent Hanuman and so many other monkeys, and Hanuman found out where Sita ji was, and then with the help of this huge army of monkeys, Lord Ram built a bridge over the ocean and then went to Lanka, completely vanquished it and killed Ravan, and then came back to Ayodhya. So Gurudev says this was
Ramayana in brief. So he says, but there is a very important tattva to understand here, that the charitra of Queen Kakai, Mother Kakai, is very, very great. In the whole Ramayana, no one did so much sacrifice as Queen Kakai. When Maharaj Dasharatha was a young man, that time in a concealed form, he went to the forest for hunting. And then it became very dark, it started getting darker. He was far from his kingdom, so he decided that he should stay close by. So that was the kingdom of Maharaj Kakai. So he went there, and Maharaj Kakai, the father of Prince Kakai, was his friend, and he kept him with great honor and asked his daughter, Prince Kakai, to take care of the king. And she, with her whole heart and soul and life, served him. So Maharaj Dasharatha was very pleased with this. Next day in the morning, when the sun was rising, he went to Maharaj Kakai to ask his permission to leave. And at that time he said that, "I am very pleased by your sada satkar, by your hospitality, and especially by all the service that your daughter has rendered to me." So he inquired from him that, "Is it possible that you can give me your daughter in marriage?" So Maharaj Kakai said, "No, that is not possible." So he said, "Why? Am I not very handsome? Don't I have qualities, or don't I have a big kingdom?" So Maharaj Kakai said, "No, that is not the case, but you have so many queens, and you have your eldest queen is Kaushalya, and her son is going to become the king. But I want that son of my daughter should become the king." At that time Maharaj Dasharatha submitted that, "I have 360 queens and I have no son. And if Kakai begets a son, then he certainly is going to become the king." So on the insistence of Maharaj Kakai, he agreed that the son of Kakai will become the king. इसके बाद में कुछ दिनों के बाद देवता लोग महाराज दशरथ के पास में आए और बोले कि देवासुर संग्राम चल रहा है, देवता और असुर लोग लड़ रहे हैं, आप हमारे पक्ष से सेनापति होकर के आप हमारी रक्षा करें। महाराज दशरथ सुनकर के कैकेयी को साथ लेकर के स्वर्ग में गए और वहां पर दानवों के साथ में युद्ध आरंभ किया, और उस समय में युद्ध के अंतिम समय में उनके रथ का की धुरी टूट गई। कैकेयी झट रथ से कूदकर और उसकी धुरी को पकड़ करके उठा दिया, और महाराज दशरथ उस युद्ध में विजयी हुए। महाराज दशरथ बोले, बड़ी प्रसन्न हो करके, "कैकेयी, तुमने हमारी रक्षा की और हमारी जीत भी करें, इसलिए मैं कहता हूं कि मैं तुम दो बार मांगो, क्योंकि हमारी रक्षा की एक बार और जो हमारी विजय कराई इसलिए दूसरा बार तुम दो बार मांगो." उन्हें, "ये आप हमारे पति हैं, आपकी प्रसन्नता नहीं हमारी प्रसन्नता है, हम क्या बार मांगे, हमको कोई बार की जरूरत नहीं है, महाराज फिर भी तुम कुछ मांगो, तुमने अच्छा भविष्य के लिए मैं रखता हूं, जब इच्छा होगी आपसे दो बार ले लेंगे, याद रखेंगे." वहां से देवासुर संग्राम खत्म हो जाने के बाद में अयोध्या में लौट आए। जब अयोध्या में लौट आए तो रामचंद्र जी जनकपुर में गए थे, उनकी शादी होने के पहले रामचंद्र जी एक बार कैकेयी के पास में गए, माता कैकेयी के पास में। कैकेयी जी उन्हें भरत अपने पुत्र की अपेक्षा भी अधिक राम को अधिक प्यार करती थी। रामचंद्र जी उसकी गोदी में बैठ गए, बोले कि, "मैया, तुम हमको प्यार करती हो, जरूर प्यार करती हूं, तो प्यार करती हो तो हमें एक चीज दे सकती हो,
चीज तो बहुत कठिन है, देना बहुत कठिन है, किंतु मैं तुमसे मांगना चाहता हूँ, बोले हमारा प्राण भी तुम चाहो तो हम दे सकती हैं, और की तो बात क्या, तुम कुछ भी मांग लो। रामचंद्र जी ने कहा मैया मैं ये चाहता हूँ, महाराज दशरथ जब हमको राज्य देने लगे तो तुम बाधा देना, और बाधा दे करके मेरे लिए 14 वर्ष का वनवास और भरत के लिए राज्य गद्दी ये मांग लेना। तो सुनकर के वो डर गई, गुरुजी ये तो मुझे विष पीना है, राम तुम क्या हमें विष पिलाना चाहते हो? भैया इसीलिए पहले मैंने कहा था काज कठिन है, वो देना संभव है, फिर भी यदि तुम दो तो अच्छा है, यदि तुम नहीं देगी तो हमारे जगत में आने का जो काम है, असुरों का श्रृंगार और भक्तों की रक्षा, ऋषि महर्षियों की रक्षा, ये नहीं होगी, इसलिए ये विष का घूंट तुम्हें पीना पड़ेगा। भैया आखिर क्या करती, अच्छा ये वो मस्त हूं मैं ऐसा ही करूंगी। देखो कितना महान, जिसको सबसे अधिक प्यार करती है उनके लिए विष का घूंट भी पी लिया, ये कहते हैं प्यार। इसके बाद में महाराज जनक जी दशरथ जी रामचंद्र जी को गद्दी देने के लिए निश्चित किया। वशिष्ठ से पूछे ये कब मुहूर्त है, कल ही मुहूर्त है, और सारी प्रजा राम को राजा बनाना चाहती है, तो ठीक है कल मुहूर्त है, आज सारी व्यवस्था विषय की जाए, सातों समुद्रों से पानी और तीर्थों से पानी और जो चीज की जरूरत है वो सारे चीज संग्रह हो गए, और कल ही राजा उनको युवराज पद देना है। सभा में उन्होंने अनाउंस कर दिया महाराज दशरथ ने, कल राम को युवराज पद दिया जाएगा, आप लोग सभी लोग उत्सव देखने के लिए आए। इतने में वहां पर उसके कैकेयी की दासी मंथरा नाम की एक दासी थी, वो वहां पर पहुंची कैकेयी के पास में और बोली अरे कल रामचंद्र जुआ वो जो राज बनेगा और भरत उसका दास बनेगा, तुम उसकी दासी बनेगी, कौशल्या की सेवा करना, तुम इस राजा के बात को उलाट दो। वो बड़ी प्रसन्न होकर के अपने गले का हार मंथरा के गले में डाल दिया। आज तो बड़ी खुशखबरी सुनाई दी, कल रामचंद्र का जो राजपद मिलेगा, वो भूल गई थी राम की बात। इसके बाद में अरे तू दुर्बुद्धि, मैं बचपन से तुम्हें जानती हूँ, तू बड़ी मूर्ख है, अभी समय है और नहीं तो फिर समय नहीं मिलेगा, फिर तो जीवन भर तक कौशल्या की दासी होकर के रहना। इस प्रकार से बहुत बातें बता करके और कैकेयी का मन फिरा दिया। कैकेयी को भी याद आई राम ने भी हमसे यही वर मांगा था, ठीक है ये विष का घूंट किसी न किसी प्रकार से पीना ही है। वो रुक करके कोक भवन में चली गई और वहां जाकर के अपने सारे कपड़े लत्ते अच्छे दूर करके गंदे गंदे कपड़े पहन लिए, अलंकार हटा दिया और रोने लगी। महाराज दशरथ उसी रात में जबकि आए उससे मिलने के लिए और ये खुशखबरी सुनाने के लिए, राजा रामचंद्र जी को राज्य पद दिया जाएगा ये बतलाने के लिए, बड़े आनंदित होकर के उसके घर में आए। देखा ये तो घर में है नहीं, पूछा दासियों ने कहा ये तो कोक भवन में गई हूँ, वहां गए देखा तो ये तो बड़ी विचित्र अवस्था में पड़ी हुई है, अलंकार भी नहीं है, पुराने गंदे फटे पुराने कपड़े पड़े हैं। महाराज दशरथ ने वहां गए, अरे
कैकेयी, तो इस अवस्था में क्यों है? आज बड़े आनंद की बात है और तुम यहाँ कोपाउन में किस लिए? आनंद की बात आपके लिए है, हमारे लिए तो आनंद की बात नहीं, निरानंद की बात है। मैं नहीं चाहती कि राजा रामचंद्र राज्य पद पर बैठे, और मैं चाहती हूँ भरत गद्दी पर बैठे। आप ऐसा यदि कीजिए तो मैं उठ करके बैठेंगे, नहीं तो मैं अपने प्राण छोड़ देंगे। महाराज दशरथ ने बड़े चिंतित हो गए, आंखों में आंसू आ गए, सब भरा का भरा रह गया है। सारी व्यवस्था अभिषेक की गई थी, ये वैसे ही रह जाएगा, राम को कल बांध वन में जाना पड़ेगा। चिंता करते करते व्याकुल हो गए, कैकेयी को बहुत तरह से समझाया किंतु माने नहीं, पैर भी पकड़ा तो भी नहीं माने। राजा निराश हो गए, रात में ही उस रात बीतने पर राजा तो बेहोश होकर के गिर गए। रानी ने दासी से कहा, जाओ राम को बुला लो। उधर रामचंद्र जी कौशल्या के पास में प्रणाम करने के लिए, कल हमको युवराज पद दे रहे हैं राजा, बड़ी खुशी होकर के आरती उतारी, आरती की थाल गिर गई। कहे ये तो अमंगल की बात है। सीता जी के पास में भी गए, तुम तैयार रहना, खाना पीना मत, कल सवेरे स्नान करके अमृत स्नान करके और राजगद्दी पर बैठना है। इतने में दासी आई, बोली ये युवराज आपको महाराज बुला रहे हैं। कहाँ है? कैकेयी के पास में है। रामचंद्र जी वहां पर गए, देखा जे पिताजी तो रो रो तो कर करके और बेहोश हो गए हैं। मैया से पूछा, माँ पिताजी ऐसे किस स्थिति में पड़े हुए, क्या बात है? कुछ नहीं बात है, बात है कि उन्होंने कहा था दो बार मांगने के लिए, हमने दो बार मांगा। मैंने मांगा कि 14 वर्ष के लिए तुम्हारा कल वनवास हो, कल ही के दिन, और भरत कल ही राजगद्दी पर बैठे। भरत उस समय थे नहीं, निहाल गए थे। कैकेयी ने कहा कि तुमको यदि राज ही देना था तो भरत यहां था, तब क्यों नहीं दिया? इसलिए षड्यंत्र तुम कर करके रामचंद्र जी को देना चाहते हो। याद है तुम्हें हमारे पिता के यहाँ प्रतिज्ञा की थी, याद है तुम्हें जो दो बार देंगे? महाराज दशरथ प्रसन्न रहे। रामचंद्र जी ने पूछा तब उसने बतलाया, हमने उनसे कहा था ये वर मांगो, हमने वर मांगा, वर मांगा कि पहले मैं तुम्हारा 14 वर्ष के लिए वनवास और दूसरा भरत को राजगद्दी। रामचंद्र जी बोले, जी ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं पहले सोचा करता था मैं पिताजी के 4 बेटे एक ही साथ में बड़े हुए, सब कुछ हुआ और मैं राजा बनूंगा, और ये तब दूसरे राजा नहीं बने, मैं तो चाहता था ये सभी राजा बने, तो आज तो सौभाग्यवश भरत को राज्य मिल गया और मैं जंगल में जाऊंगा। कोई बात नहीं, बड़े आनंदित होकर के उनके आदेश को मांगा। रामचंद्र जी जब वन जाने लगे तो कैकेयी ने उनको जैसे वनवासियों का वेश होता है ऐसा वेश उनको बना दिया। कैकेयी इतनी उस समय निष्ठुर बन गई कि सीता जी को भी क्षीर वसन पहनवाया। रामचंद्र जी तो वन चले गए। इस तरह से रामचंद्र जी के वन जाने के बाद में महाराज दशरथ की मृत्यु हो गई। हा राम बस समाप्त। भरत भी नहीं है, लक्ष्मण भी नहीं है, शत्रुघ्न भी नहीं है, सब हार में है, कोई उनको दाह संस्कार करने वाला नहीं। महाराज वशिष्ठ बोले, इनके शव को
कड़ाह में तेल भर करके उसमें भी डुबा करके रखो। अभी फट सप्तुष्ण को बुलाया जाए उनके ननिहाल से और तब इनका दाह संस्कार हो, इसके बाद में और कार्य। ओ यस, सो वन टाइम द डेमिगॉड्स दे अप्रोच्ड महाराज दशरथ एंड दे टोल्ड हिम दैट देयर वाज अ ferocious fight going on between the demigods and the demons, and they requested Maharaj Dashrath to come and fight on their side. So Maharaj Dashrath agreed and went to the heavenly planets and started fighting with the demons. While fighting, the axle of the wheel on the chariot, it broke, and at that time Queen Katai, she picked up the axle and put her finger through it. And as a result, Maharaj Dashrath did not come to know, and the chariot kept moving, and he won the battle. After that, when he came to know that what Queen Katai has done, he became very, very happy and asked her to request two boons. And why did he say two boons? One was because she had protected him, and the second one was because of this he had become victorious. So he requested her to ask for two boons. So she said, "You are my husband and I have done this only for your happiness. I don't need any boons." But he insisted, "No, you should ask for something." So she said, "Okay, I will keep this for the future." So they came back to Ayodhya, and at one time before, after this time when Lord Ram had appeared, and before he went to Janakpur and before he got married, one time he approached Kakai. He was actually the most beloved of Queen Kakai. Even though Bharat was her son, but she also used to love Sri Ram more. And Sri Ram also used to love her more than he used to love Kaushalya. So he went to Mother Kakai and sat in her lap and then said, "Oh mother, I want to ask you for something. It is very, very difficult, but still I want you to fulfill my desire." So she said, "What it is, whatever you want, I will give, even if I have to give up my life." So Sri Ram said that, "I want that when Maharaj Dashrath decides to give me," because he was the eldest son, "decides to give me the kingdom, at that time you should approach him and ask him that he should banish me to the forest for 14 years and that Bharat should become the king." When she heard this, she became very, very disturbed, as if she completely fainted. And she said, "Sri Ram, how can I do this? I cannot do this. Do you want to give